ये जानवर जब भी उबासी लेते हैं तो कितने खतरनाक दिखते हैं। सबसे पहले बात करते हैं पेलिकाना की, जो हर वक्त खाने के मूड में होता है। ये उबासी लेते वक्त अपना मुंह ऐसे खोलता है जैसे हमें ही खा जाएगा। दूसरे नंबर पर सबके फेवरेट जानवर बिल्ली, जो हमेशा हमारे घरों में रहती है, लेकिन ये भी उबासी लेते वक्त बहुत ही खौफनाक दिखती है। अब बात करते हैं इस खतरनाक जानवर की, जिसे गोरिल्ला कहा जाता है। ये जब उबासी लेता है तो देखिए कितना डरावने सा दिखता है। आखिर में आते हैं हैमस्टर की तरफ। वैसे तो ये बहुत क्यूट सा जानवर है, लेकिन जब उबासी लेता है तो बिल्कुल एक मॉन्स्टर की तरह लगता है। बेशक मेरा रब बेहतरीन तख्लीक करने वाला है।